गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। स्ट्रेस साइंस क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। बच्चों, क्लास 8 का जो चैप्टर आपका चल रहा था वो था साउंड। साउंड में बहुत सारी बातें हो चुकी हैं। जो नेक्स्ट टॉपिक है साउंड का वो प्रॉपर्टीज ऑफ साउंड। हम कुछ प्रॉपर्टीज की बात करेंगे, जैसे एम्पलीट्यूड की बात होगी, टाइम पीरियड की बात होगी, फ्रीक्वेंसी की बात होगी, वाइब्रेशंस के, किसी एम्पलीट्यूड ठीक है, टाइम पीरियड एंड फ्रीक्वेंसी एम्पलीट्यूड, टाइम पीरियड एंड फ्रीक्वेंसी ऑफ वाइब्रेशन ये आज का टॉपिक, चर्चा का विषय है। क्या है? चर्चा का विषय है। हम लोगों ने साउंड में पिछली जो क्लास हुई थी उसमें हाउ डू वी हियर, कान के बारे में क्या मैकेनिज्म है साउंड का, किस तरीके से हम साउंड को परसीव करते हैं, हाउ डू वी हियर साउंड, ये बातें चल चुकी हैं, हो चुकी हैं। आज एम्पलीट्यूड, टाइम पीरियड और फ्रीक्वेंसी की बातें होंगी जो वाइब्रेशंस की होती हैं। सबसे पहले, अब चूंकि वाइब्रेशन वर्ड आया है, पहले भी बता चुका हूं, लेकिन ये वाइब्रेशन होता क्या है? व्हाट इज वाइब्रेशन? ये वाइब्रेशन है क्या? वाइब्रेशन क्या है? इट इज टू एंड फ्रो मोशन ऑफ एन ऑब्जेक्ट। व्हाट इज इट? इज ए टू एंड फ्रो मोशन ऑफ एनी ऑब्जेक्ट, किसी भी ऑब्जेक्ट का टू एंड फ्रो मोशन, जहां से आया वहीं तक जाए, ऐसा मोशन बार बार रिपीट हो रहा है, कंपन, इसी को कहते हैं वाइब्रेशन। वाइब्रेशन है कंपन, टू एंड फ्रो मोशन, इसको ओसिलेटरी मोशन भी कहते हैं। आल्सो नोन एज ऑसिलेटरी मोशन, इसको ऑसिलेटरी मोशन भी कहा जाता है। ऑसिलेटरी मोशन ऑसिलेटरी में डबल होता है। ऑसिलेटरी मोशन, ऑसिलेशन। देखिए, पेंडुलम वाला केस आप देख लीजिए, पेंडुलम में क्या है? थ्रेड एक जगह है, फिक्स्ड जगह है, जहां पे ये थ्रेड बंधा हुआ है और एक बॉब है। ये यहां से यहां तक डिस्प्लेस कर दिया गया तो यहां से यहां तक आएगा और फिर उसके बाद में यहां तक पहुंचेगा। तो अब देखिए आप इसको, ये इसकी मीन पोजीशन है, अनडिस्टर्ब कर देंगे तो ये यहां पे लाई करेगा। सपोज दैट की मीन पोजीशन इसकी ओ है और ओ से मीन पोजीशन से हम इसको यहां तक ले गए, मतलब ए पोजीशन तक, तो ये यहां आया और उसके बाद में फिर वापस यहां जाएगा, लेकिन यहां रुक नहीं पाएगा क्योंकि एक्सीलरेट हो रहा है, इसका एक्सीलरेशन बढ़ा है। एक्सीलरेशन की वजह से यहां रुक नहीं पाएगा। अब यहां रुकेगा नहीं तो ये आगे चला जाएगा, बी पोजीशन तक पहुंचा।
बी पोजीशन तक पहुंचा और बी पोजीशन से पुनः वापस ये अपनी ओ वाली पोजीशन पे पहुंचेगा। यानी कि इस प्रकार का मोशन क्या हो रहा है, रिपीट कर रहा है, अपनी मेन पोजीशन के अगल बगल रिपीट कर रहा है, टू एंड फ्रो मोशन। सपोज दैट ये टू है, फ्रॉम, फ्रो का मतलब फ्रॉम है, फ्रो का मतलब यहां फ्रॉम होता है। जिस तरीके से कोई किसी एक जगह से चलता है दूसरी जगह पहुंच जाता है, तो जहां से वो चला है वो फ्रॉम है और जहां पहुंचेगा वो टू है। ठीक है, तो उसी तरीके से ये मोशन जो है टू एंड फ्रो मोशन, इस प्रकार के मोशन को क्या कहते हैं, ऑसिलेटरी मोशन, या सिंपली हम क्या कह सकते हैं, वाइब्रेशन है। अपनी मेन पोजीशन से अप एंड डाउन मूवमेंट कैसा है, वाइब्रेशंस। तो यहां पे एम्पलीट्यूड की अगर हम बात करें तो वो मैक्सिमम डिस्टरबेंस होगा या मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होगा जहां तक बॉडी मूव करती है। तो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट क्या हुआ, इसकी मेन पोजीशन क्या थी, ये थी, और ये यहां से कहां तक आया, ए तक आया, फिर ये यहां तक गया और इससे बाद में फिर ये बी तक गया और बी से फिर यहां मेन पोजीशन तक आया। यानी कि जो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट हुआ है बॉडी का वो अपनी मेन पोजीशन से वो कितना हुआ है, या तो ओ टू ए हुआ है या ओ से बी हुआ है। तो यहां पे जो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट हुआ है, मैक्सिमम जो डिस्प्लेसमेंट हुआ है, डिस्प्लेसमेंट वो कितना हुआ, वो या तो ओ से ए हुआ है, ओ ए, या फिर क्या हुआ है, ओ से बी हुआ है, ओ बी। तो ये ओ ए या ओ बी, ओ ए या ओ बी क्या है, यही है एम्पलीट्यूड। तो एम्पलीट्यूड क्या होता है, किसी भी ऑसिलेटरिंग बॉडी का जो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है, कहां से, सेंट्रल पोजीशन से, तो इसकी सेंट्रल पोजीशन या मेन पोजीशन ये है। द मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट ऑफ एनी बॉडी फ्रॉम इट्स सेंट्रल पोजीशन इज नोन एज एम्पलीट्यूड। द मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट, तो एम्पलीट्यूड में तो यहां पे वही लिख रहा हूं, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट फ्रॉम इट्स मेन पोजीशन और सेंट्रल पोजीशन, और फ्रॉम इट्स सेंट्रल पोजीशन, सेंट्रल पोजीशन। ये सेंट्रल पोजीशन से जो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है वो क्या है, वही है आपका एम्पलीट्यूड। एम्पलीट्यूड, इसी को एम्पलीट्यूड कहते हैं। The maximum displacement of any object from its central position or mean position is known as amplitude। तो यहां पे मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट क्या है भैया, यहां पे जो इसकी सेंट्रल पोजीशन है इस पेंडुलम में, ये है ये मेन पोजीशन, और इस मेन पोजीशन से मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट इसका कितना हुआ, इस साइड में ए तक गया है, इस साइड में बी तक गया है, तो ओ ए इसका मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है। उसी तरीके से ओ बी इसका मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है। डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट क्या है भैया, डिस्प्लेसमेंट है शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कवर्ड फ्रॉम इनिशियल पोजीशन टू फाइनल पोजीशन। शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस फ्रॉम इनिशियल पोजीशन टू फाइनल पोजीशन। ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट
शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है कहां, किस जगह से, इनिशियल पोजीशन टू फाइनल पोजीशन। इसकी इनिशियल पोजीशन क्या है, ये, फाइनल पोजीशन क्या है, ये इस तरफ, और फाइनल पोजीशन क्या है, ये इस तरफ। दोनों के केस में, चाहे इस तरफ की बात करो चाहे इस तरफ की बात करो, दोनों के केस में जो इनिशियल पोजीशन है वो सेम है, यही है सेंट्रल पोजीशन इसकी, ओ। तो ओ से ए तक की दूरी या ओ से बी तक की दूरी, यही है इसका डिस्प्लेसमेंट और यही है इसकी एम्पलीट्यूड। ठीक है, तो एम्पलीट्यूड इज द मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट ऑफ एन ऑसिलेटिंग बॉडी। किसी भी ऑसिलेटिंग बॉडी का जो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है उसी को हम क्या कहेंगे, एम्पलीट्यूड कहेंगे फ्रॉम द सेंट्रल पोजीशन। तो वही मैं लिखने जा रहा हूं, एम्पलीट्यूड क्या होता है। तो अब देखो, इसको मैं मिटा दे रहा हूं, वैसे लिख दिया है, समझा दिया है, लेकिन वर्डिंग से हम बात कर रहे हैं एम्पलीट्यूड। एम्पलीट्यूड की बात हो रही है, तो एम्पलीट्यूड लिखिए, एम्पलीट्यूड क्या कहा, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट ऑफ any oscillating body जो ऑसिलेशन कर रही है, ऐसी बॉडी जिसमें वाइब्रेशंस हो रहे हैं, ऑसिलेटिंग बॉडी फ्रॉम इट्स सेंट्रल पोजीशन, फ्रॉम इट्स सेंट्रल पोजीशन, यही है एम्पलीट्यूड। एम्पलीट्यूड क्या है, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट ऑफ एनी ऑसिलेटिंग बॉडी फ्रॉम इट्स सेंट्रल पोजीशन। ठीक है, फ्रॉम इट्स सेंट्रल पोजीशन। तो ये आपका एम्पलीट्यूड है। और इस पेंडुलम के केस में जो एम्पलीट्यूड था वो क्या था, मोशन ऑफ पेंडुलम की अगर बात करें तो एक्सट्रीम पोजीशन होंगी दो, और एक्सट्रीम पोजीशन में ही वो बार बार क्या करेगा, बैक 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 होगा, ऑसिलेटिंग। अब ये पेंडुलम के केस में हमने बनाया था जो पेंडुलम, उसी को फिर से देख लो। पेंडुलम के केस में क्या था, ये ए पोजीशन थी, ये ओ पोजीशन थी, ये बी पोजीशन थी। अब ये बॉडी फ्रॉम O to A, from A to O, from O to B, from B to O, है ना, यही तो है। तो वो क्या रहा है, A to B, यहां तक जा रहा है ना सीधे से, या तो ऐसे कह लो फ्रॉम A O to O B, B O, OB के बाद में OB to OA, वापस OB to OA। AO या OA, AO वही है, कहां से, फ्रॉम A to O, A to O, O to B, B to O, और फिर पुनः O to A। तो ये यहां से A से स्टार्ट की थी, A तक आ गई। ठीक है, कहां से, A से स्टार्ट की थी, A पे ही आ गई। इसका मतलब है रिपीटिंग मोशन है, रिपीटिंग मोशन है, A to B एंड बैक to A,
A to B and back to A। ठीक है, ये क्या है? ओसिलेशन है। ठीक है, ओके। नेक्स्ट, जो एम्पलीट्यूड के बाद, अब एम्पलीट्यूड समझ में आ गया होगा आपको, टाइम पीरियड की बात करेंगे हम। टाइम पीरियड की बात करेंगे। एम्पलीट्यूड क्योंकि डिस्टेंस है, तो जब भी हमें एम्पलीट्यूड की यूनिट की बात होगी तो क्या होगा? मीटर होगा। ठीक है, एम्पलीट्यूड को और थोड़ा सा इस वेव से, ये देखिए, ये एक वेव है, ये एक वेव है, वन वेव। इस वेव में क्या है? वेव है। इस वेव में यहां से यहां तक की पोजीशन, ये एक वेव बना रही है। इस वेव में देखिए, एक ऊपर वाली मैक्सिमम पोजीशन है, इसको क्रस्ट कहते हैं, और एक नीचे वाली मैक्सिमम पोजीशन, इसको ट्रफ कहते हैं। तो इस क्रस्ट की जो दूरी है, ये यहां से, यही एम्पलीट्यूड है, मैक्सिमम डिस्टर्बेंस यही, इसी को क्या कहेंगे? एम्पलीट्यूड। या फिर ये जो दूरी है, ये भी क्या है? एम्पलीट्यूड। ओके, समझ में आ रहा है? नेक्स्ट, टाइम पीरियड की बात करते हैं। टाइम पीरियड, एक ऑसिलेशन को कंप्लीट करने में जितना समय लगता है वही टाइम पीरियड कहलाता है। समझ में आ रहा है? द टाइम टेकन टू कंप्लीट वन ऑसिलेशन इज नोन एज टाइम पीरियड। तो टाइम पीरियड क्या है? टाइम पीरियड, टाइम टेकन टू complete one oscillation is known as time period। बात समझ में आ गई? बहुत सिंपल है। क्या है? एक ऑसिलेशन को कंप्लीट करने में लगा समय, टाइम टेकन फॉर वन ऑसिलेशन इज कॉल्ड व्हाट? टाइम पीरियड। इसी को क्या कहेंगे? टाइम पीरियड। एक ऑसिलेशन, अब एक ऑसिलेशन कहां हुआ? देखिए, अभी हमने बात की थी पेंडुलम, फ्रॉम O to A to O to B। इसका मतलब फ्रॉम A to B and B to O या B to A। क्या होगा इस वाले केस में? फिर से देखो, इस वाले केस में जो टाइम पीरियड है वो क्या है भैया? इस वाले केस में जो टाइम पीरियड है वो
ये O पोजीशन है, ये A पोजीशन है, ये B पोजीशन है। तो A से B तक, B से A तक, इसका मतलब है A to B and then back to A and then back to and back to A। यही है वन ऑसिलेशन। ये क्या है? वन ऑसिलेशन। एक ऑसिलेशन है और इसी एक ऑसिलेशन को कंप्लीट करने में जो समय लगा है वही उसका टाइम पीरियड होगा। क्या होगा? उसका टाइम पीरियड होगा। ओके, तो टाइम पीरियड, अब चूंकि एक समय है तो टाइम पीरियड, टाइम की यूनिट क्या होती है? सेकेंड। तो यूनिट ऑफ टाइम पीरियड क्या होगी? वो होगी सेकंड। सेकंड एस से डिनोट करते हैं। ओके, ऑसिलेशन। अब जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी देखिए, वी आर गोइंग टू डिस्कस फ्रीक्वेंसी। नंबर ऑफ ऑसिलेशन पर सेकेंड। एक सेकेंड में कितने ऑसिलेशन हैं, हो रहे हैं, वही फ्रीक्वेंसी कहलाएगा। अब देखिए, बात हो रही है फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी, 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 फ्रीक्वेंसी। नंबर ऑफ ऑसिलेशन पर सेकेंड क्या है? नंबर ऑफ ऑसिलेशन। अभी हमने ऑसिलेशन की बात कही। एक ऑसिलेशन कैसा? A to B, B to A, एक ऑसिलेशन हो गया। एक ऑसिलेशन को कंप्लीट करने में जितना समय लग रहा है वो क्या हो गया? टाइम पीरियड हो गया। और नंबर ऑफ ऑसिलेशन पर यूनिट टाइम, या एक सेकेंड में कितने ऑसिलेशन हो रहे हैं, एक सेकेंड में कितने ऑसिलेशन हो रहे हैं, वही उसकी फ्रीक्वेंसी क्या है? नंबर ऑफ ऑसिलेशन पर सेकेंड, नंबर ऑफ ऑसिलेशन इन ए सेकेंड, या नंबर ऑफ ऑसिलेशन पर सेकेंड, पर सेकेंड। ये क्या है? एक सेकेंड में नंबर ऑफ ऑसिलेशन, ये क्या है? फ्रीक्वेंसी है। इट इज डिनोटेड बाय, डिनोटेड बाय, डिनोटेड बाय, किससे डिनोटेड किया जाएगा? म्यू, इससे, या कहीं कहीं एफ, एफ इससे भी डिनोट करते हैं। म्यू और एफ ऑब्लिक, वैसे ज्यादा अंतर नहीं है। म्यू, तो क्या कहते हैं? म्यू, ठीक है। इट इज डिनोटेड बाय म्यू। यूनिट क्या होगी? यूनिट, यूनिट इसकी फ्रीक्वेंसी की हर्ट्ज होती है। हर्ट्ज, हर्ट्ज को सिंपली एच और एच के साथ छोटा इस तरीके का जेड, ये इसकी यूनिट है। हर्ट्ज, ये ले लो, ये ले लो, ये हर्ट्ज। तो फ्रीक्वेंसी क्या है? नंबर ऑफ ऑसिलेशन पर सेकेंड डिनोटेड बाय म्यू। यूनिट क्या है? हर्ट्ज। अब फ्रीक्वेंसी को अगर निकालना है, फ्रीक्वेंसी को अगर निकालना है तो क्या होगा? 1/T, 1/T। T क्या है? T यहां पे टाइम पीरियड है, टाइम पीरियड। और F क्या है? यहां पे फ्रीक्वेंसी है, फ्रीक्वेंसी। तो ये फॉर्मूला F को निकालने के लिए है। F इज इक्वल टू 1/टाइम पीरियड।
ठीक। और अगर टाइम पीरियड निकालना है, फ्रीक्वेंसी दिया हुआ है, तो फिर क्या होगा, जस्ट t इज इक्वल टू 1/f, ये हो जाएगा। ये टाइम पीरियड निकल आएगा, टाइम पीरियड, वी विल गेट द टाइम पीरियड। ओके, तो फ्रीक्वेंसी की यूनिट क्या होगी, म्यू होगी। टाइम पीरियड इसकी यूनिट क्या होगी, सेकेंड होगी, है ना। ओके, तो फिर से हम वेव में आते हैं। वेव में हम आपको बताएंगे कि टाइम पीरियड क्या होता है, एम्पलीट्यूड बता दिया है। फिर से हम एक सिंपल सी वेव बनाने जा रहे हैं, एक वेव को बनाएंगे। और टाइम पीरियड मैंने आपको नहीं बताया है, लेकिन क्या बता दिया, ये बता दिया है कि एम्पलीट्यूड क्या होता है। तो देखो, एक वेव ले लेते हैं। वेव को चाहे ऐसे बना लो तो ये एक वेव हो गई, चाहे इसको ऐसे बना लो, यहां से स्टार्ट करो और ऐसे ले लो, ये भी एक ही वेव है। ठीक है, ये भी एक ही वेव है। ये यहां से काट दिया देखो, और इसको अगर बढ़ा देते ऊपर की तरफ तो यही एक ही वेव है। तो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट जो था वो क्या था, एम्पलीट्यूड। तो यहां पे ये जो है मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट, ये क्या है, एम्पलीट्यूड है, एम्पलीट्यूड। और ये यहां से चली और यहीं तक आ गई, तो ये इसका क्या हो गया, ये पोजीशन, यही इसका टाइम पीरियड है। ये क्या है, टाइम पीरियड। क्यों भैया, टाइम पीरियड क्या कह रहा था, नंबर ऑफ, क्या कह रहा था, टाइम टेकन टू कंप्लीट वन ऑसिलेशन। और ये है क्या, वन ऑसिलेशन। वन ऑसिलेशन मीन्स वन वेव, वन वेव में लगा समय, तो ये वन वेव का समय ही है, वन वेव का समय ही है। ठीक है, तो टाइम पीरियड ये हो गया। समझ में आ रही है बात। इस केस में टाइम पीरियड क्या होगा, यहां से लेके यहां तक का जो समय है, ये अगर हम एक्स एक्सिस मान लें, इसको वाई एक्सिस मान लें, तो यहाँ पे अगर टाइम हमेशा एक्स एक्सिस में लिया जाएगा तो ये समय बढ़ रहा है इस तरफ। तो यहाँ से स्टार्ट हुई और यहाँ तक पहुंची, ये एक वेव है, तो इसमें लगा समय क्या है, यहाँ तक t समय लगा होगा, और यही t जो समय है वही है टाइम पीरियड। टाइम टेकन टू कंप्लीट वन वेव और टू कंप्लीट वन ऑसिलेशन। बात समझ में आ रही है। तो टाइम पीरियड इसका मतलब है ये यहां से लेके यहां तक एक क्या है, ये टाइम पीरियड है, ये भी टाइम पीरियड। टाइम टेकन टू कंप्लीट वन ऑसिलेशन। तो एक वेव या एक ऑसिलेशन को कंप्लीट करने का जो समय है वो यही है। ठीक, अब देखो झूले को भी अगर आप बना लो, इसको देखो, पेंडुलम की बात करते हैं या झूले की बात करते हैं, ये सब ओसिलेटिंग मोशन है। पेंडुलम यहां था, मेन पोजीशन, यहां से यहां तक आया, यहां पहुंचा, यहां से यहां तक। ठीक, अब इसको हमने, ये जो आधा सर्किल ये है, आधा सर्किल ये, अगर इन दोनों सर्किल को इसको उल्टा के ऐसे रख दो तो ये क्या हो जाएगा, गोला बन जाएगा। इसका मतलब साइकिल का
हाफ साइकिल ये थी, हाफ साइकिल ये थी। हाफ साइकिल को हमने कंप्लीट कर दी, इधर मोड़ दिया है तो ये क्या हो गया, गोला हो गया, साइकिल कंप्लीट हो गई। तो एक वेव का फॉर्मेशन में लगा समय या एक ऑसिलेशन को कंप्लीट करने में लगा समय, वही क्या है, टाइम पीरियड। यूनिट क्या होगी, सेकेंड। ओके, तो आज के लिए इतना काफी है। कल हम लोग लाउडनेस और फ्रिक्वेंसी की बात, लाउडनेस और पिच की बातें करेंगे। तो अब जो टॉपिक का कुछ भाग जो बचा है वो इंटरेस्टिंग है। लाउडनेस की बातें होंगी, फीबल साउंड और तीखी जो साउंड होती है उसकी भी बातें होंगी। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक्स अब आने वाले हैं। तो आप यूं ही जुड़े रहिए। स्ट्रेस साइंस क्लासेस से जुड़े रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब कीजिए ताकि ज्यादा से ज्यादा व्यूवर्स हों, एनर्जी ज्यादा से ज्यादा हमको मिले, हम मोटिवेट हों आपके लिए और बेहतर काम करें। आप सभी का दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।